आपको पहले वीडियो में ट्रांसपोर्ट वेंटिलेटर की ऑपरेशन विधि बता चुके हैं। अभी हम सीखेंगे कि कैसे ऑक्सीजन सिलेंडर को ट्रांसपोर्ट वेंटिलेटर से कनेक्ट करना है और वेंटिलेटर से पेशेंट को कैसे वेंटिलेट करना है। यहाँ पर हमने पेशेंट की जगह पर एयरवे मैनिकिन का इस्तेमाल किया है और एयरवे मैनिकिन में हमने ऑलरेडी ईटी ट्यूब डाल दी है। हम आपको यह जानकारी देना चाहते हैं कि यह कनेक्शंस आपके एम्बुलेंस में ऑलरेडी किए गए हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि आप यह जानें कि यह कैसे किया गया है। अभी देखें कि कैसे हम प्रेशर गॉज को ऑक्सीजन सिलेंडर से कनेक्ट करते हैं। प्रेशर गॉज को कनेक्ट करने के बाद ऑक्सीजन सिलेंडर के पाइप को हम ऑक्सीजन इनहेल पोर्ट जो वेंटिलेटर के राइट साइड के फ्लैंक में है वहां पे जोड़ेंगे। ऑक्सीजन पाइप को जोड़ने के बाद अभी हम अपने इनहेल पोर्ट में इंस्पिरेटरी पाइप को कनेक्ट करेंगे। इनहेल पोर्ट के साइड में एक एक्सपिरेटरी वाल्व है जहां पे हम ये छोटा सा पाइप कनेक्ट करेंगे। इस पाइप को यहाँ पर कनेक्ट करने के बाद उसका दूसरा छोर हम इंस्पिरेटरी पाइप के कनेक्टर के साथ जोड़ेंगे। अब हमारा ऑक्सीजन सिलेंडर वेंटिलेटर से कनेक्ट हो चुका है और पाइप्स भी वेंटिलेटर को कनेक्ट किए गए हैं। इंस्पिरेटरी पाइप के कनेक्टर को टेस्ट लग के साथ कनेक्ट करेंगे। सारे कनेक्शंस होने के बाद ऑक्सीजन को ऑन करेंगे। ऑक्सीजन सिलेंडर से हमें ऑक्सीजन को अभी ऑन करना है। और अब हम अपना वेंटिलेटर ऑन करेंगे। आप देख सकते हैं जैसे वेंटिलेटर ऑन हो गया है आपको ऑक्सीजन फ्लो की आवाज सुनाई देगी और टेस्ट प्लग हमारा ऑक्सीजन से भर गया है। अभी हम अपने वेंटिलेटर को सेट करेंगे जैसे कि हमने आपको पहले वीडियो में बताया है। सबसे पहले हम मोड सिलेक्ट करेंगे। मोड हम रखेंगे असिस्टेड कंट्रोल मोड। उसे कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद टाइटल वॉल्यूम सेट करेंगे पेशेंट के वजन के हिसाब से 10 ml प्रति kg। टाइटल वॉल्यूम सेट करने के बाद अभी हम फ्रीक्वेंसी सेट करेंगे। हमने सेट किया है 12 ब्रीथ्स पर मिनट। उसे कंफर्म कीजिए और ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेशन को सेट करेंगे। सारी सेटिंग्स को कंफर्म करके लॉक करने के लिए लॉक वाला बटन दबाएंगे। और अब हम अपने इंस्पिरेटरी पाइप के कनेक्टर को अपनी ईटी ट्यूब के साथ कनेक्ट करेंगे जिसके लिए टेस्ट प्लग को हम निकालेंगे और निकाल कर अपने कनेक्टर को ईटी ट्यूब के अडाप्टर के साथ कनेक्ट करेंगे। जैसे ही हमने अपने कनेक्टर को ईटी ट्यूब के साथ कनेक्ट किया आप देख सकते हैं कि उसके लंग्स दिए गए रेस्पिरेटरी रेट के आधार पर सेट किए गए रेस्पिरेटरी रेट के आधार पर फूलना शुरू हो चुके हैं। वेंटिलेशन सही से हो रहा है या नहीं इसको कंफर्म करने के लिए आप बायलैटरल चेस्ट राइज देखेंगे और स्टेथोस्कोप के इस्तेमाल कर आप बायलैटरल लंग साउंड सुनेंगे।